हेलो दोस्तों, मैं पार्क आई हूँ और ये जो स्लाइड है ना, वो अपनी मम्मी पापा के साथ करने वाली हूँ। हाँ सुनो दोस्तों, ये जो बॉलिंग बॉल है ना, ये भी मैं अपनी मम्मी पापा के साथ करने वाली हूँ और मैं ये पेंटिंग भी करने वाली हूँ। और सीढ़ी पे चढ़ के एक पे मैं करूँगी, एक पे मम्मी पापा। ओके बाय।故事留下感动，谁无悔，谁能无奈？爱恨交错，不停的轮回。हेलो दोस्तों, मैं पार्क आई हूँ और ये जो स्लाइड है ना, वो अपनी मम्मी पापा के साथ